फ्रेंड्स जदि आपण एपर्यंत आम चैनल को सब्सक्राइब करना तेबे सामने थिबा सब्सक्राइब बटन उपर क्लिक करंतु एवं ता सहित पाखरे थिबा बेल आइकन उपर क्लिक करंतु जहा द्वारा कि आम अपलोड करथिबा वीडियो रो नोटिफिकेशन सर्वप्रथम आपण पाई परिबे। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल गोल फॉर सक्सेस। आज आम डिस्कस करिबा किसी इंपोर्टेंट जीके इन इंडिया जाकी फास्ट वुमेन इन इंडिया, ऑल फास्ट वुमेन्स इन इंडिया। ठीक अच्छे, चलतु स्टार्ट करिबा। फास्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर आपण मान समझ जानी थिबे, प्रथम महिला प्रधानमंत्री जे कि मिसेस इंदिरा गांधी। फास्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया मिसेस इंदिरा गांधी। ठीक अच्छे, नेक्स्ट देखंतु फास्ट वुमेन चीफ मिनिस्टर ऑफ ए स्टेट, प्रथम महिला मुख्यमंत्री गोटे राज्यर जेकोसी राज्यर। ठीक अच्छे, जे कि थिले मिसेस सुचिता कृपलानी। मिसेस सुचिता कृपलानी थिले जे कि फास्ट वुमेन चीफ मिनिस्टर ऑफ ए स्टेट। ठीक अच्छे, नेक्स्ट देखंतु फास्ट वुमेन मिनिस्टर, प्रथम महिला मंत्री जे कि मिसेस विजयलक्ष्मी पंडित। मिसेस विजयलक्ष्मी पंडित जे कि फास्ट वुमेन मिनिस्टर थिले। नेक्स्ट देखंतु फास्ट वुमेन स्पीकर ऑफ लोकसभा, लोकसभा रो प्रथम महिला स्पीकर किए थिले जे कि मीरा कुमार, मिसेस मीरा कुमारी जे कि फास्ट वुमेन स्पीकर ऑफ लोकसभा थिले। ठीक अछि, नेक्स्ट देखंतु फास्ट वुमेन गवर्नर, प्रथम महिला राज्यपाल जे कि मिसेस सरोजिनी नायडू। मिसेस सरोजिनी नायडू जे कि फास्ट वुमेन गवर्नर थिले। ठीक अछि, नेक्स्ट देखंतु 6 नंबर फास्ट वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस, प्रथम महिला राष्ट्रपति जे कि भारतीय जातीय कांग्रेस पार्टी रे जे कि योगदान देथिले से होचंती मिसेस सरोजिनी नायडू। फास्ट वुमेन प्रेसिडेंट ऑफ इंडियन नेशनल कांग्रेस इज सरोजिनी नायडू। नेक्स्ट देखंतु फास्ट वुमेन प्रेसिडेंट इन यूएस असेंबली, यूएन असेंबली रे हमर प्रथम महिला प्रेसिडेंट किए थिले जे कि मिसेस विजयलक्ष्मी पंडित। अगेन मिसेस विजयलक्ष्मी पंडित who is first woman president in UN assembly। ठीक अच्छे, नेक्स्ट देखंतु फर्स्ट वुमेन टू सिट ऑन थ्रोन दिल्ली, प्रथम महिला जे कि दिल्ली रो दिल्ली कोर्ट योगदान करथिले से होची राजिया सुल्ताना, मिसेस राजिया सुल्ताना हु इज फर्स्ट वुमेन टू सिट ऑन थ्रोन दिल्ली। ठीक अच्छे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखंतु फर्स्ट वुमेन टू स्विम इंग्लिश चैनल, प्रथम महिला जे कि इंग्लिश चैनल को पार कर जाइथिले पहरिकी से होचंती मिस आरती साहा। मिस आरती साहा फर्स्ट वुमेन टू स्विम इंग्लिश चैनल। ठीक अछि, नेक्स्ट देखंतु 10 नंबर फर्स्ट वुमेन टू क्लाइम माउंट एवरेस्ट, प्रथम महिला जे कि माउंट एवरेस्ट चढ़ी जाइथिले से होचंती मिसेस बचेंद्री पाल। मिसेस बचेंद्री पाल फर्स्ट वुमेन टू क्लाइम माउंट एवरेस्ट। ठीक अच्छे, नेक्स्ट देखंतु फर्स्ट वुमेन आईएएस ऑफिसर, प्रथम महिला आईएएस इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, फुल फॉर्म ऑफ आईएएस आपण जानथिबे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस जाकी यूपीएससी कंडक्ट करे। तेणु प्रथम महिला आईएएस ऑफिसर किए अन्ना जॉर्ज मल्होत्रा। अन्ना जॉर्ज मल्होत्रा इज द फर्स्ट वुमेन आईएएस ऑफिसर। ठीक अच्छे, नेक्स्ट देखंतु फर्स्ट वुमेन आईपीएस ऑफिसर, प्रथम महिला आईपीएस ऑफिसर आपण जानथिबे आईपीएस रो फुल फॉर्म इंडियन पुलिस सर्विस, आकु मध्ये यूपीएससी कंडक्ट करे। ठीक अच्छे, तेणु प्रथम महिला आईपीएस ऑफिसर के थिले किरण बेदी। किरण बेदी होचन प्रथम वुमेन आईपीएस ऑफिसर। नेक्स्ट देखंतु फर्स्ट वुमेन एडवोकेट, प्रथम महिला जज वकील जे कि कर्नेलिया सोराबजी। मिस कर्नेलिया सोराबजी फर्स्ट वुमेन एडवोकेट। नेक्स्ट देखंतु फर्स्ट वुमेन जज, प्रथम महिला विचारपति
अन्ना चंडी, मिस अन्ना चंडी इज द फर्स्ट वुमेन जज। ठीक अच्छे। नेक्स्ट देखंतु 15 नंबर फर्स्ट वुमेन जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट रो प्रथम महिला विचारपति जे कि मिसेस फातिमा बीबी। वेरी इंपोर्टेंट क्वेश्चन। फर्स्ट वुमेन जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट इज मिसेस फातिमा बीबी। ठीक अच्छे। नेक्स्ट देखंतु फर्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ ए हाई कोर्ट। हाई कोर्ट मुख्य विचारपति किए थे हाई कोर्ट रो जे कि मिस लैला सेठ। मिस लैला सेठ जे कि फर्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ ए हाई कोर्ट थिले। ठीक अच्छे। नेक्स्ट देखंतु फ्रेंड फर्स्ट वुमेन एडिटर ऑफ इंग्लिश न्यूज पेपर। प्रथम महिला एडिटर सांबादिक जे कि इंग्लिश न्यूज पेपर फॉर्मेशन करथिले से होचंदी दीना भाकिल। मिस दीना भाकिल जे कि फर्स्ट वुमेन एडिटर ऑफ इंग्लिश न्यूज पेपर। नेक्स्ट देखंतु फर्स्ट वुमेन टू रिसीव ए सेना मेडल। प्रथम महिला जे कि सेना मेडल ग्रहण करथिले से होचंदी बिमला देवी। मिस बिमला देवी इज द फर्स्ट वुमेन टू रिसीव ए सेना मेडल। सेना मेडल पाइथिले जे कि बिमला देवी। ठीक अछि। नेक्स्ट देखंतु यंगेस्ट वुमेन टू क्लाइम माउंट एवरेस्ट। यंगेस्ट वुमेन महिला के थिले जे कि माउंट एवरेस्ट चढ़ी से होचंदी डिकी डोल्मा। डिकी डोल्मा। ठीक अच्छे। नेक्स्ट देखंतु फर्स्ट लेडी मैजिस्ट्रेट। प्रथम महिला मैजिस्ट्रेट किए थिले ना ओमना कुंजमा। ओमना कुंजमा इज द फर्स्ट लेडी मैजिस्ट्रेट। ठीक अच्छे। नेक्स्ट देखंतु 21 नंबर फर्स्ट वुमेन टू विन नोबेल प्राइज। आपण माने समस्त जानिथिबे से होचंदी वेरी फेमस मिसेस मदर टेरेसा। मदर टेरेसा इज द फर्स्ट वुमेन टू विन नोबेल प्राइज। प्रथम महिला जे कि नोबेल प्राइज अर्जन करथिले। काहेकि सेटा मु कहि दउची कुष्ठ रोगींकर सेवा करी मदर टेरेसा नोबेल प्राइज अध्ययन करथिले। आपण मान समस्त जानिथिबे। ठीक अछि। नेक्स्ट देखंतु 22 नंबर फर्स्ट वुमेन टू मिस इंडिया से होचंदी मिस प्रतिमा। मिसेस प्रतिमा जे कि फर्स्ट वुमेन टू मिस इंडिया। मिस इंडिया आइथिले। नेक्स्ट देखंतु फर्स्ट वुमेन क्राउन मिस यूनिवर्स। प्रथम महिला जे कि मिस यूनिवर्स होइथिले से होचंदी सुस्मिता सेन। इंपोर्टेंट क्वेश्चन। सुस्मिता सेन इज द फर्स्ट वुमेन टू क्राउन मिस यूनिवर्स। ठीक अछि। नेक्स्ट देखंतु फर्स्ट टू क्राउन मिस वर्ल्ड। मिस वर्ल्ड प्रथम महिला जे कि मिस वर्ल्ड होइथिले से होचंदी रीता फरिया। रीता फरिया इज द फर्स्ट वुमेन टू क्राउन मिस वर्ल्ड। ठीक अछि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखंतु एंड दिस इज द लास्ट क्वेश्चन फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट। प्रथम महिला राष्ट्रपति आपण माने समस्त जानिथिबे मिसेस प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। मिसेस प्रतिभा देवी सिंह पाटिल